आप देख रहे हैं राम हॉर्स चैनल। इस चैनल पर देखिए कैसे घोड़े का नाखून बनता है और घोड़े की तली साफ़ होती है, यानी कि खूर साफ़ होता है। नाखून कैसे काटा जाता है, नाखून कैसे कटिंग होती है, इस वीडियो में आपको दिखाया जाएगा। ये वीडियो लास्ट तक देखें और देखिए बहुत ही बढ़िया नाखून काटते हैं और नाल बांधते हैं हमारे आजमगढ़ के रईस भाई। लेकिन नाल बांधने में और नाखून बनाने में बहुत बड़ी खासियत है, क्योंकि बहुत सुंदर ही नाल बांधते हैं और नाखून बनाते हैं। पूरे यूपी बिहार में आजमगढ़ के रहने वाले हैं हमारे रईस भाई। आजमगढ़, उधर बनारस और इधर गोरखपुर, सिवान जिला, मुजफ्फरपुर, मोतिहारी, गोपालगंज, छपरा, चारों तरफ घूम घूम कर ये घोड़े का नाखून बनाते हैं और नाल बांधते हैं। पूरे यूपी बिहार में इनके जैसा नाल बांधने के मामले में कोई टक्कर लेने वाला नहीं है, क्योंकि रईस भाई में एक और ख़ासियत है। जो घोड़ा बहुत ही बदमाशी करता है और कूदता फांदता है, उसके पास भी ये जाएंगे नाखून बनाने के लिए, नाल ठोकने के लिए, वो भी घोड़ा बिल्कुल शांत हो जाएगा। और जिस घोड़े का नाखून बना देंगे वो भी बहुत ही सुंदर बनाते हैं। इस वीडियो में ध्यान से देखते रहिए आप। देखिए कितना सुंदर से नाखून बना रहे हैं। और आप लोग भी नाल ठुकवाने के लिए, नाखून बनाने के लिए इनसे संपर्क कर सकते हैं। ये पूरे यूपी बिहार में घूमते रहते हैं। कभी भी आप इनसे संपर्क करके बात कर सकते हैं और इनको बुला सकते हैं। इनका मोबाइल नंबर हमने स्क्रीन पर दे दिया है। मोबाइल नंबर इनका है, नोट कीजिए, 9793924001। कभी भी इनको आप कॉल कर सकते हैं और बात करके बुला सकते हैं। घोड़े का नाखून बहुत ही बढ़िया बनाते हैं। और जो घोड़ा ज़्यादा तली मारता होगा, यानी कि नेवरी मारता होगा, उस घोड़े का ये नाखून बना देंगे, नाल ठोक देंगे, तो कुछ सुधार तो ज़रूर ही हो जाएगा। और इनको नाखून बनाने का और नाल ठोकने का बहुत ही बढ़िया तजुर्बा है। और अभी ये सिवान ज़िला में आए हैं नाखून बनाने के लिए। हमारे सिवान ज़िले के बबलू भाई के यहाँ, उन्हीं के
घोड़े का नाखून बना रहे हैं। इस समय नाल तो नहीं ठोका जाएगा क्योंकि बरसात का मौसम में कोई विशेष आवश्यकता नहीं है और दीपावली के लगभग में इसका नाल ठोका जाएगा क्योंकि मेला वाला भी उस समय रहेगा। ये हमारे रईस भाई मेला में भी जाते हैं नाखून बनाने के लिए, नाल ठोकने के लिए। अभी सोनपुर मेला आने वाला है, सोनपुर मेला में जाएंगे, बराहपुर मेला में भी जाते हैं, डुमरसन मेला में भी जाते हैं। जो भी मेला है उसमें जाते हैं। इनका नंबर है, लेकर के बात करके बुलवा सकते हैं। और इनका नाखून बनाने का, नाल ठोकने का चार्ज भी बहुत हिसाब किताब से रहता है। बहुत ही मधुरता के साथ ये काम करते हैं रईस भाई हमारे आजमगढ़ के। ये मेरा वीडियो अगर पसंद आता है तो इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का घंटी दबाना ना भूलें, ताकि जो भी मैं वीडियो चढ़ाऊँगा उसकी नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचेगी। जानकारी हम तक हाजिर होगी, वो जानकारी आपको देता रहूँगा और दिखलाता रहूँगा। और इस समय घोड़ा कसने का तो टाइम नहीं है दौड़ाने का, क्योंकि मौसम बहुत गड़बड़ चल रहा है। जैसे ही मौसम बढ़िया होगा मित्रों, मैं आपको पास पहुंचाऊंगा। ऐसे ही हमारा चैनल देखते रहें।